तो हम आ गए हैं आइस एंड बेरी, जो कि एंटस मॉल में है और जन्मेश्वर मिश्र पार्क के बिल्कुल पास है। एंड यहाँ का डेजर्ट गेम एकदम ही नेक्स्ट लेवल है। इतनी ज्यादा गर्मी है तो शुरुआत सबसे पहले हमने करी ब्लू लेगून मॉकटेल से, जो कि काफी रिफ्रेशिंग थी। फिर हमने ट्राई किया इनका शो स्टॉपर आइसक्रीम, जो कि लोटस बिस्कॉफ आइसक्रीम थी, एकदम उम्दा। क्या आपने कभी मिनी पैनकेक फॉन्डू ट्राई किया है? ये छोटी छोटी पैनकेक्स 3 अलग फ्लेवर्स में एकदम बॉम्ब थे। और फिर बारी आती है मेरे फेवरेट न्यूटेला पैनकेक्स के। भाई मेरी खुशी देख के तो पता लग ही रहा होगा ये कितना सॉफ्ट, वार्म और न्यूटेला फिल्ड है। तो अगर आप डेजर्ट लवर हैं तो ये प्लेस आपके लिए किसी हेवन से कम नहीं होने वाली है। तो इस वीकेंड का प्लान सेट करो और आ जाओ आइस एंड बेरी और अपनी स्वीट क्रेविंग को दो फुल ऑन ट्रीट।